दोस्तों, ये आदमी तालाब में बर्तन धोने जाता है, लेकिन इस बेचारे आदमी के साथ आज कुछ ऐसा होता है जिसको देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसको बिल में कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसको देखकर ये बहुत ही ज्यादा डर जाता है। लेकिन ये बेचारे आदमी अंदर क्या है देखने के लिए अपना हाथ अंदर डालता है, लेकिन और भी घबरा जाता है। फिर ये मिट्टी को मारने लगता है और मिट्टी जैसे ही हटता है उसे एक भयानक सा चीज दिखता है जिसको देखकर आपको भी यकीन नहीं होगा। लेकिन अंदर से ऐसा क्या निकलता है ये जानने से पहले एक लाइक कर दे ताकि आपकी मम्मी की उम्र 100 गुना बढ़ जाए। फिर इस आदमी ने जैसे ही उस मिट्टी को हटाया अंदर से एक बहुत बड़ा मछली निकलता है।